कि कैसे की जाती है क्लच लेस गियर शिफ्ट एंड इंजन ब्रेकिंग। तो गाइस बहुत छोटा सा एंड क्विक ट्यूटोरियल होने वाला है। आरपीएम हाई, क्योंकि आपकी बाइक चीखने लगती है कि अरे क्या कर रहा है बदतमीज। जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। अगर पिछला वीडियो नहीं देखा है ना तो पहले वो जाके चेक कर लो, मैं उसका जो लिंक है वो आई बटन पे दे दूंगा, ठीक है। अब उससे रिलेटेड ही ये वीडियो होने वाला है। पिछले वीडियो में हमने किया क्या था, हमने आपको दिखाई थी इंजन ब्रेकिंग एंड क्लचलेस गियर शिफ्ट। तो गाइस आज की वीडियो में बेसिकली हम आपको बताने वाले हैं कि इंजन ब्रेकिंग एंड क्लचलेस गियर शिफ्ट करते कैसे, ठीक है। क्योंकि ये थोड़ा रिस्की होता है। रिस्की इसलिए होता है क्योंकि हमारी बाइक में कुछ नुकसान भी हो सकता है, तो इसको ऐसे अपनी मन मर्जी से कुछ भी करके ट्राई ना करें, ठीक है। ओके, पहली बात तो ये, जब आप ये चीज करो ना तो उससे पहले आपकी जो बाइक की चेन है वो ल्यूब होनी चाहिए। वो ल्यूब इसलिए होनी चाहिए क्योंकि अगर आप इंजन ब्रेकिंग करते हो तो उसमें आपके इंजन के पिस्टन्स जो है ना उसको खतरा हो सकता है, वो टूट भी सकते हैं। और सेम चीज आपकी जो चेन है, चेन स्प्रॉकेट है, उसको भी नुकसान हो सकता है दोस्तों। तो इसलिए आप चेन को ल्यूब तो जरूर से करें। तो अभी हम आ गए हमारे मोटो व्लॉग सेटअप पर और आपको दिखाने वाले हैं और सिखाने वाले हैं कि कैसे की जाती है क्लच लेस गियर शिफ्ट एंड इंजन ब्रेकिंग। तो हमारा क्लच का कोई काम ही नहीं रहता फिर, ठीक है। बट हमें रेगुलर राइड्स पे, नॉर्मली राइड्स पे ये यूज़ भी नहीं करना चाहिए क्योंकि बाइक के लिए हार्मफुल रहता है। तो चलो पहले हम आपको बताने वाले हैं कुछ ट्रिक्स, वो हम आपको मोटो ब्लॉग पे चलते चलते बताएंगे कि हम कैसे करेंगे क्लच लेस गियर शिफ्ट, ठीक है। तो बेसिकली होता क्या है, जब आप क्लच लेस गियर शिफ्ट करते हो ना तो आपको आरपीएम जो है ना उसको नीचे नहीं जाने देना है भाई। थ्रॉटल आपका पूरा रहेगा क्योंकि जब आप ड्रैग रेस करते हो तब ये सब चीज़ें यूज़ की जाती है। अगर आपकी बाइक में क्विक शिफ्टर है तो अब आपको ये चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी अगर आपकी बाइक में क्विक शिफ्टर नहीं है ना भाई, तब तो आपको ये आना चाहिए वैसे, अगर आप प्रोफेशनली राइड करते हो तो, ठीक है। और नॉर्मल राइडर्स भाई ऐसे चलते फिरते मत करना अपनी बाइक के साथ ये चीज़ें, क्योंकि ये थोड़ी सी है ना मुश्किल भी है और इससे बाइक को नुकसान भी पहुंच जाता है। इसलिए मैंने बताया और मैंने कुछ पॉइंट बता दिया आपको स्टार्टिंग में कि आपकी चेन जो है ना बाइक की वो ल्यूब होनी चाहिए अच्छे से, नहीं तो आपके चेन स्प्रॉकेट में दिक्कत हो सकती है, आपकी बाइक के गियर बॉक्स में भी दिक्कत हो सकती है। देखो तो सही अंकल, तो गाइस बहुत छोटा सा एंड क्विक ट्यूटोरियल होने वाला है। तो अभी एक बार मैं आपको दिखाता हूँ। जैसा कि मैं बता रहा था कि आपका जो आरपीएम है ना भाई, ये नीचे नहीं जाना चाहिए, ठीक है। अगर आप ड्रैग रेस कर रहे हो तो उसमें जल्दी जल्दी आपको गियर शिफ्ट करना पड़ता है ना, और अगर आप क्लच दबाओगे तो आपका टाइम जो है वो उसमें लग जाएगा और आप पीछे रह जाओगे। बेसिकली तभी यूज़ करो इसको, आप नॉर्मल राइड्स एंड सिटी राइड्स में यूज़ मत करो। अब मैं करूँ क्या कि मेरे घर से हाईवे बहुत दूर है तो मुझे सिटी में आपको करके दिखाना पड़ रहा है। तो अभी मैं यहाँ पर करने वाला हूँ अपना क्लच लेस गियर शिफ्ट। तो आप देखना एक बार ये रोड खाली हो जाए थोड़ा सा, यहाँ पर मैं शायद 3rd या 4th गियर तक जाऊँगा क्योंकि अभी जो हमारी बाइक है ना वो रॉकेट बन जाएगी, पता नहीं लगेगा कि कब वहाँ पहुँच गई। तो स्टार्ट करते हैं, अभी देखना मजा आएगा आपको। तो आरपीएम हाई, तो मैंने क्लच का तो यूज भी नहीं किया दोस्तों, और कितनी जल्दी बाइक ने मेरी ने स्पीड पकड़ लिया ना। तो ये होता है अपना क्विक शिफ्टर, या मैं कहूँ अपनी भाषा में क्लचलेस गियर शिफ्ट, बिकॉज हमारे पास तो क्विक शिफ्टर है नहीं जीटी में, दैट्स वाई। आई होप आपको समझ आया होगा। अगर समझ नहीं आया ना तो रिवाइंड करके देख लेना फिर से कि आपको आरपीएम नीचे नहीं जाने देना और जो गियर है ना वो बहुत जल्दी जल्दी शिफ्ट करने। okay, अब बारी है नेक्स्ट चीज़ जो होती है हमारी इंजन ब्रेकिंग, या मैं कहूँ डाउन शिफ्ट, वो भी बिना क्लच के, ठीक है। कुछ भी हो या ना हो, बट इस चीज़ में भाई बाइक जो आपकी साउंड निकाल के देती है ना, मतलब मन को शांति ही मिल जाती है। वो जो क्रैकल्स आते हैं, जो पॉप्स आते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार आते हैं। ये दीदी पता नहीं अभी हमारे अंदर घुसने में थी सीधा क्यों, ठीक है। तो चलो अब आपको दिखाते हैं। पहले आप सुनना डाउन शिफ्ट। तो गाइस इस बार इतना मज़ा नहीं आया, बट अब एक बार और ट्राई करते हैं। मैंने कहा ना कि यार ट्रैफिक में ये सब चीज़ें नहीं होती है, बट सेल मैं करके दिखा रहा हूँ आप सबको। अब जब तक ये ट्रैफिक चल रहा है तब तक मैं आपको सिखा देता हूँ कि डाउन शिफ्ट्स करते कैसे हैं, क्योंकि ये बेसिकली ट्यूटोरियल ही चल रहा है ना, तो आप सीखो तो सही। तो अभी हमें करना क्या होता है, हमें डाउन शिफ्ट मारना होता है रुक रुक के थोड़ा सा, है ना। एकदम जल्दी जल्दी नहीं करनी होती ये चीज़, ठीक है, थोड़ा रुक के। अब रुक रुक के इसलिए करना है क्योंकि बाइक जो है उसको अपना पहला तो गियर कंप्लीट करने दो भाई,
रुक के आराम से मारो, साउंड सुनो, एंजॉय करो, फिर मारो, ठीक है, तब मज़ा आएगा। बट डाउन शिफ्ट करने के लिए पहले आपकी बाइक होनी चाहिए 5th गियर में, 4th गियर में, तब तो आप डाउन शिफ्ट कर पाओगे। ऐसा नहीं आप दूसरे गियर से 1st गियर में डाउन शिफ्ट कर रहे हो तो बहुत नुकसान होता है इससे बाइक में, क्योंकि आपकी बाइक चीखने लगती है कि अरे क्या कर रहा है बदतमीज़ ऐसा होता है भाई। ये रोड है ना बहुत सही है, बट मेरी पुलिस वालों से फटी हुई है। सामने देखो वहाँ तक जाऊँगा मैं, जल्दी जल्दी गियर्स लगा के फिर डाउन शिफ्ट दूँगा। तो ये सोच लिया है मैंने, बस ट्रैफिक ना रहे और सबसे पहले हमें निकलना है। इस बार आपको दोनों चीज़ करके दिखा देते हैं। एक तो क्लचलेस गियर शिफ्ट जिससे हमारी बाइक रॉकेट बनी जाएगी, और उसके जस्ट बाद में आपको डाउन शिफ्ट दिखाने वाला हूँ, ठीक है। और देखना आप मैं करता कैसे हूँ। अरे कैसे निकल रहे भाई, ये रेड लाइट है। ओ तो अब सुनो डाउन शिफ्ट। तो हल्का सा रेव देना है एंड गियर डाउन करना है, ठीक है। तो अभी तो न्यूट्रल आ गई मेरी बाइक। तो आई होप आपको ये समझ आया होगा। भाई न्यूट्रल में बिल्कुल आवाज़ नहीं कर रहा RRP, देखो ऐसे लग रहा है बाइक बंद है बाकी मज़ा आया मुझे तो ये करके, और आई होप आपको समझ भी आया होगा कि कैसे करते हैं हम। तो ठीक है, फिर इस वीडियो में इतना ही। एंड अगर कुछ भी पूछना हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। इस वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना, चैनल पे न हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। तो बाय बाय दोस्तों, सी यू सून विद अ न्यू व्लॉग। ऐसे ही मज़ेदार व्लॉग्स आने वाले हैं, वीडियोज़ आने वाले हैं, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है ना वो ऑल पे प्रेस कर लेना, जिससे अपकमिंग वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, सी यू सून विद अ न्यू व्लॉग गाइस, बाय।